अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद दानिश। आप सबको कोड 8 मैथ में वेलकम करते हैं। आज हमारा 7वां लेक्चर है। इससे पहले 6 लेक्चर हो चुके हैं। अगर आपने वो प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे तो प्लीज़ पहले वो 6 लेक्चर देखें ताकि आपको आज की बात आसानी से समझ आ सके। आज का जो हमारा लेक्चर है वो ख़ासकर प्रैक्टिस के लिए है। तो मैं आपको मुख्तसरन रिवीजन करवा देता हूँ कि हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या क्या चीज़ें पढ़ ली हैं। इसके बाद आज के लिए मैं आपको प्रैक्टिस का काम दूंगा और आज हम 2 नई चीज़ें भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमने कीबोर्ड के लेआउट के बारे में पढ़ा था। ये हमारी पहली वीडियो थी। उसके बाद मैंने आपको इन रोज़ के नाम बताए थे। इसको होम रो कहते हैं, इसको अपर रो कहते हैं, इसको बॉटम रो कहते हैं, इसको नंबर रो कहते हैं। ये चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं और मैंने आपको ये भी बता दिया था कि हमने उंगलियां कहाँ रखनी हैं और किस बटन को किस उंगली से प्रेस करना है। तो हमने क्या पढ़ा था? हमने ये पढ़ा था कि सबसे पहले ये जो हमारा राइट हैंड है और ये लेफ़्ट हैंड है। तो हमारे राइट हैंड की ये 4 उंगलियाँ और लेफ़्ट हैंड की ये 4 उंगलियाँ और ये अंगूठा इस्तेमाल होगा। क्योंकि मैं लेफ़्ट हैंड हूँ इसलिए मेरा ये लेफ़्ट वाला अंगूठा इस्तेमाल होगा और हमने इनको होम रोज़ पर रखना है। होम रोज़ पर कैसे रखना है? एक मरतबा देखिए, ASDF ये हो गया, सेमीकोलन LKJ ये हो गया और ये जो अंगूठा है ये स्पेस बार पर रखेंगे। तो अब हमारे पास ये 2 बटन रह चुके हैं कि इनको कैसे प्रेस करेंगे। इसको हम G से प्रेस करेंगे, इस उंगली से प्रेस करेंगे G को और इस उंगली से H को प्रेस करेंगे। तो ये हमारी होम रोज़ कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद हमने अपर रो के बारे में पढ़ा था कि अपर रो में कैसे कीज़ को प्रेस करते हैं। तो हमने पढ़ा था कि Q को इस उंगली से प्रेस करते हैं, W को इससे प्रेस करते हैं, U को इससे प्रेस करते हैं, R को इससे प्रेस करते हैं और T को भी इसी से प्रेस करते हैं। फिर P को इस छोटी उंगली से प्रेस करते हैं, O को इससे प्रेस करते हैं, I को इससे प्रेस करते हैं, U को इससे प्रेस करते हैं और Y को इससे प्रेस करते हैं। तो ये सब कुछ हमने पढ़ लिया है। अगर आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर नहीं देखिए तो प्लीज़ पहले उनको देखें ताकि आपको ये सब चीज़ें क्लियर हो जाए। अब ये तो हमारी होम रोज़ हो गई, ये अपर रोज़ हो गई। हमने बॉटम रो के बारे में पढ़ा था कि बॉटम रो जो ये रो होती है इसमें हम कैसे उंगली को प्रेस करते हैं। हमने ये देखा था कि ये जो रोज़ होती है, ये नीचे वाली रो ये थोड़ी टेढ़ी है। तो हमने हाथों को थोड़ा इस तरह घुमाना है। जैसे हम देखें ना, हमने इधर उंगलियां रख ली हैं ये और इस हाथ के भी इधर उंगलियां रख ली हैं। अब हम जब इस Z को प्रेस करना है तो थोड़ा इधर हाथों को घुमाएंगे और Z को इस छोटी उंगली से प्रेस करेंगे इस तरह। अब जो अगले वाला कीज़ है उसको इस उंगली से प्रेस करेंगे X को। अब इस उंगली से अगले वाली C को और इस उंगली से हम B को भी प्रेस करेंगे और B को भी प्रेस करेंगे, B को भी प्रेस करेंगे और B को भी प्रेस करेंगे। तो ये हमने देखा था कि इस हाथ से हम कैसे नीचे वाली रो को प्रेस करते हैं। तो हमने देखा था कि Z को इससे प्रेस करेंगे, X को इससे प्रेस करेंगे, C को इससे प्रेस करेंगे, B को इससे प्रेस करेंगे और B को भी इससे प्रेस करेंगे। तो ये बात हो चुकी। और इसके बाद हमने देखा था कि इस हाथ से हम कैसे उंगली को प्रेस करेंगे। इसके लिए हमने क्या किया था, हमने जैसे इधर हाथ घुमाया था इस तरह, इसको भी इसी तरह करना है कि इससे छोटी उंगली से ये प्रेस करेंगे, इस जो इधर उंगली होती थी उससे इसको प्रेस करेंगे, इधर जो K पर उंगली होती थी उसको इससे प्रेस करेंगे और जो J पर उंगली होती थी उससे हम M को भी प्रेस करेंगे और N को भी प्रेस करेंगे। तो ये होम रोज़ के बारे में पढ़ लिया था, अपर रोज़ के बारे में पढ़ लिया था और ये बॉटम रो के बारे में पढ़ लिया था। इसके अलावा हमने नंबर रोज़ के बारे में पढ़ लिया था। तो देखिए नंबर रोज़ को मैंने कैसे बताया था। हमने ये हाथ रख लिया, अब हमने 1 को इससे प्रेस करना है, 2 को इससे प्रेस करना है, 3 को इससे प्रेस करना है, 4 को इससे प्रेस करना है, 5 को भी इससे प्रेस करना है, 0 को इससे प्रेस करना है, 9 को इससे प्रेस करना है, 8 को इससे प्रेस करना है, 7 को इससे प्रेस करना है और 6 को भी इससे प्रेस करना है। तो इस तरह हमारी जो ये होम रो हो गई, अपर रो हो गई, बॉटम रो हो गई और नंबर रो कंप्लीट हो जाती थी। इसके साथ ही मैं आपको 2 बटन और बता देता हूँ। इसके बाद हम उस एक्सरसाइज पर जाते हैं जिसकी आपने प्रैक्टिस करनी है। तो मैंने आपको इन बटन के बारे में तो पहले ही बता दिया था और मैंने आपको कहा था कि मैं जैसे टाइम में अगेन की काम भी आपको बताऊँगा। तो ये बैक स्पेस हम उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जैसे हम फ़र्ज़ करें हमने P लिखा, बैक स्पेस पर आप प्रेस करेंगे तो ये P ख़त्म हो जाएगा, रेज़ हो जाएगा। इसी तरह बैक स्पेस जो होता है ये रेज़ करने के लिए इस्तेमाल होता है। बैक स्पेस कहाँ इस्तेमाल होता है? रेज़ करने के लिए। इसके साथ इंटर। अब इंटर का क्या मतलब है? इंटर का जो टाइपिंग में ज़्यादा इस्तेमाल होता है वो होता है ऊपर लाइन से नीचे की तरफ लाइन में कन्वर्ट होने के लिए। यानी फ़र्ज़ करें हम ऊपर वाली लाइन लिख रहे थे, अब हमने नीचे वाली लाइन पर लिखना है तो हम क्या दबाएंगे? इंटर दबाएंगे तो वो कर्सर जो होगा वो नीचे वाली लाइन पर शिफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह हमने नंबर रोज़ भी पढ़ लिया है, अपर रो भी पढ़ लिया है, ये होम रो भी पढ़ लिया है, बॉटम रो भी पढ़ लिया है, इसके साथ बैक स्पेस भी पढ़ लिया है और इंटर भी पढ़ लिया है। तो आइए
अब मैं आपको प्रैक्टिस के लिए कुछ एक्सरसाइज देता हूँ और आपको बताता हूँ कि आपने वो एक्सरसाइज कैसे करनी है और कहाँ करनी है, ताकि आपकी टाइपिंग स्पीड बेहतर हो सके। तो आइए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने प्रैक्टिस के लिए कौन सा काम रखा हुआ है। तो मैं इस फाइल को ओपन करता हूँ। फाइल को ओपन करता हूँ तो आप ये देख रहे हैं कि ये प्रैक्टिस के लिए आपके पास काम है। आपने क्या करना है, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें तो बेहतर है, क्योंकि वैसे तो आप इसको डाउनलोड नहीं कर सकेंगे। तो आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें मोबाइल पर। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने इसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है। अब आपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर दोबारा वापस आए। आपने सबसे पहले इधर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद न्यू पर क्लिक करना है और इसके बाद आपने नीचे जाना है। इधर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पड़ा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके पास ये ओपन हो जाएगा। आपने इधर रीनेम दे देना है। तो प्रैक्टिस के लिए तो मैं इसका नाम दे देता हूँ प्रैक्टिस। तो मैंने इसका नाम प्रैक्टिस दे दिया है। अब मैं आपने क्या करना है, आपने इसको ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे तो ये आपके पास नोट पैड में ओपन हो जाएगा। अब आपने इधर क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। आप ये कर सकते हैं, ये कर्सर बहुत छोटा था, आप थोड़ा फॉर्मेट में जाएँ, इधर फोर्ट को थोड़ा इंक्रीज़ कर दें। अब जब इंक्रीज़ कर देंगे तो बेहतर होगा, क्योंकि आप आसानी से इसको देख सकेंगे। फर्स्ट करें मैं 28 पर कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। अब ये फ़ॉन्ट क्या हो गया, बड़ा हो गया। अब मैं कोई चीज़ भी लिखता हूँ तो बड़ा आसानी से मैं उसे देख सकता हूँ। इस तरह आपने क्या करना है, आपने ये नोट पैड को ओपन करना है और नोट पैड के ऊपर क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है। तो आपको दोबारा मैं ये डॉक्यूमेंट जो प्रैक्टिस के लिए मैंने रखा हुआ आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। आप इसकी बेहतर तरीके से क्या करें, एक स्क्रीनशॉट ले लें। स्क्रीनशॉट ले लें और इसके बाद आप इसी तरह एक फ़ाइल बना लें, इसको ओपन कर लें और इधर फॉर्मेट चेंज करके थोड़ा, ताकि कर्सर जो बड़ा हो जाए। और इसके बाद आप क्या करें, इधर क्या करें, आपने प्रैक्टिस करनी है। तो ये 26:8 पर रख दें, आप ओके कर दें। अब ये कर्सर बड़ा हो चुका है तो आप इधर क्या करें, इसकी प्रैक्टिस करें। तो आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।